हमें बचपन से मुगालते में ये पढ़ाया गया है कि कायद अजम रमत ने यह डिसाइड किया था कि वो इस लिंकन इन में क्यों पढ़ेंगे क्योंकि वहाँ के मेन गेट के ऊपर जो वो इन एंट्रेंस जोड़ था वहाँ पर उन्होंने अल्लाह का नाम पढ़ा था यानी मोहम्मद पढ़ा था और उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया था कि कायद अजम अब यहीं से पढ़ेंगे तो उन्होंने एक अच्छे मुसलमान की तरह उस छबी को तो मिटा दिया अपने जहन से मतलब अपनी नफसियात का इस्तेमाल करते हुए मगर मोहम्मद के नाम के ऊपर उन्होंने फोकस करके कर रखा और वो चीज़ उनकी ताकत बनी रही ये टीलर की शॉप इस इलाके की सबसे कदीम शॉप है और कायद अजम रहा आज सफ़ेद इनका ट्रेडमार्क एक वाइट सूट है डबल ब्रेस्ट का और ये इनके हक हलाल की कमाई से बने थे आज की तरह नहीं कि कौम की लूटी हुई दौलत से वहाँ जाके के शॉपिंग कर रहे थे नहीं ऐसा नहीं था ये उनकी हकलाल की कमाई थी उनको एक ऑफ़र थिएटर से भी आई थी क्योंकि वो कहीं ना कहीं थिएटर में अदाकारी में भी दिलचस्पी नहीं लेने लग गए थे और वो बैरत जो कि कैद अजम रमत के नाम के ऊपर ना सिर्फ चुटकले बनाते हैं और उल्टी सीधी बातें करते हैं उनको डूब मरने का मुकाम है और उनको डूब माना चाहिए हमें बचपन से बुलाते में ये पढ़ाया गया है कि कायदाजम रमत ने यह डिसाइड किया था कि वो इस लिंकन इन में क्यों पढ़ेंगे क्योंकि वहाँ के मेन गेट के ऊपर जब वो इन एंट्रेंस जोड़ता वहाँ पे उन्होंने रसोल्ला का नाम पढ़ा था यानि मोहम्मद पढ़ा था और उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया था कि कायद अजम अब यहीं से पढ़ेंगे जबकि हकीकत ये थी कि उस ज़माने में भी जिस वक्त कायद अजम वहाँ पर थे और अभी वहाँ पर रसोल्ला का नाम वहाँ के मेन गेट के ऊपर है ही नहीं ये बात भी आज मैं इसको तफसील के साथ विजुअल्स के साथ आपकी खोलता हूं कायदे रहमत ने जब नाइनटीन फोर्टी सेवन में कराची बार के अंदर खिताब किया था पाकिस्तान बनने के बाद तो उन्होंने बताया था कि क्यों उन्होंने लिंकन जिन को चुना था मगर उनके उन अल्फाजों को ट्विस्ट कर दिया गया था और उनके अल्फाजों को यह बताया गया था कि जी उन्होंने लिंकन जिन के मेन गेट के ऊपर मोहम्मद का नाम देखा था और उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो वहां पर पढ़ेंगे जबकि ये ये बात ऐसी नहीं थी वो बात क्या थी वो रिकॉर्ड में तो मतलब अथेंटिक कोई रिकॉर्ड नहीं है उसका मगर जब मैं पीछे जाके मैंने उनकी पूरी इस मामले को ग्राफ के अंदर देखा ढूंढा के क्या मामला थे तो फिर ये कुछ चीजें मेरे सामने आई जो मैं आपके सामने अभी पेश करता हूँ और इस मामले में स्टैन ने अपनी किताब के अंदर लिखता है कि कायद अजह ने बहुत दिलचस्प अंदाज में और बहुत फरेब अंदाज में एक चाल चली थी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वहां पे नाम है उसको उन्होंने इस तरह किया कि ने भी कई जगह पे डंडी मारी है खैर हम आते हैं अपने इस टॉपिक के ऊपर अब कायद और उनके खानदान के हवाले से तारीख को क्यों ट्विस्ट किया जाता है ये आप भी समझदार हैं दरअसल तो देखा था उनकी याददाश्तों में कुछ ना कुछ महफूज था जिसको ट्विस्ट किया गया था तो कैद आजम रहमत ने ये वहां जिन के जो नया हॉल दी एफ वार्ड उस वक्त वहां की गैलरी थी द लॉ गिवर्स जो कि दुनिया के बड़े बड़े अच्छे रहनुमा जिन्होंने दुनिया को एक लॉ मुतारफ कराया उसमें उनकी पेंटिंग्स बनी हुई थी उसमें वाजे नहीं होता कि कौन सी शख्सियत कौन सी है मगर वहां पर नामों की लिस्ट थी एक और ये जो जी एफ की गैलरी थी यानी जॉर्ज फ्रेडरिक गैलरी में आज भी ये तस्वीर मौजूद है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ जहां हजरत मूसा हजरत ईसा और रसूल वसल्लम समेत इंसानी तहजीब के बहुत से रूहानी कैदीन के ख्याली तस्वीर कानून दानों की हैसियत से पेंट करके रखी गई है और कायदेम रहमत बहुत अच्छी तरह जानते थे कि इस्लाम में किसी भी नबी की पेंटिंग बनाना शदीद तरीन गुना और हराम है मगर यह भी सच है कि कायदेजम रहमत ने वहां पर रसुल्ला का नाम देख कर मुतासर हुए थे ये कोई बहुत बड़ा नाम नहीं लिखा था जिस तरह बताया जाता है और कहा जाता है ये इतना सा नाम लिखा हुआ था इस पेंटिंग पे और ये पेंटिंग आप देख रहे कि ये रसुलला का नाम कहाँ था और इसमें लैटिन लैंग्वेज की छाप थी तो कायद आजम रहमत ने ठक करके पकड़ ली थी कि रसुल्ला का नाम है और वो यकीन मुतासर हुए थे और अगले तीन साल तक वो इस नाम से तकवियत और ताकत लेते रहे क्योंकि उनके नाम में भी मोहम्मद अली जिना था और उन्होंने एक अच्छे मुसलमान की तरह माजल्ला वो जो छबी बनी हुई थी उस पर मुझे लगता है कि गौर नहीं किया होगा क्योंकि वहां पर बहुत सारे लोगों की छबी थी एक ही तस्वीर के अंदर तो उन्होंने एक अच्छे मुसलमान की तरह उस छबी को तो मिटा दिया अपने जहन से मतलब अपनी नफसियात का इस्तेमाल करते हुए मगर मोहम्मद के नाम के ऊपर उन्होंने फोकस करके रखे रखा और वो चीज़ उनकी ताकत बनी रही क्योंकि उस माशरे के अंदर से मैं खुद गुजर के आया हूँ और मैं इन चीज़ों को अपने ऊपर अगर इम्प्लीमेंट करके देखूँ या जो भी वहाँ पर पढ़ने वाले हमारे बच्चे हैं या जो पढ़ के आए हुए हैं वहाँ से वो अपने ऊपर अपनी जात के ऊपर इम्प्लीमेंट करें और अल्लाह से अगर उनको वाकई मोहब्बत भी है तो वो चीज़ उनको वो किस तरह उसको ट्विस्ट खुद अपने अंदर की कायनत के अंदर करेंगे वो आप समझ सकते हैं वो वो लोग समझ सकते हैं क्योंकि अगर वहां पे मैं भी होता तो उस छवि को मैं भी डिलीट करता और रसूल अल्लाह के नाम को पकड़ लेता ऐसा ही है और ऐसे ही यकीनन हुआ होगा इसमें कोई दो राय नहीं है क़ायदेजम की सेहर अंगेज शख्सियत में सबसे इंपॉर्टेंट उनकी पर्सनैलिटी के साथ साथ उनकी ड्रेसिंग का सेंस था और इस ड्रेसिंग के सेंस में आपको इस बारे में मैं आपको आपके क़ैद के बारे में कुछ बातें बताता चलूँ जो कि अक्सरियत पाकिस्तानियों को नहीं मालूम और उस पर वो आपको फख्र होगा सिटी ऑफ वेस्ट मिनिस्टर में जितनी भी बेलवियज हैं इन सबकी शॉप्स एक ही गली के अंदर मौजूद हैं जिसे सेवल रो कहते हैं इस सेवल रो की मुख्तलिफ़ दुकानों से काद अजम रहमत ने सूट्स बनवाए थे और इसमें सबसे अहम हैनरी पोल एंड कंपनी की शॉप है ये टेलर की शॉप इस इलाके की सबसे कदीम शॉप है और कायद अजम रहमत का जो सफ़ेद इनका ट्रेडमार्क एक वाइट सूट है डबल ब्रेस्ट का वो यहीं से सिलवाया गया था और कायदेजम के इस सूट का नाम और मुख्तलि सूटों का नाम इनकी पुरानी जो लेजर्स हैं उसमें आज भी मौजूद है जिसमें से इस वाइट सूट की लेजर की मैं तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ कायद अजम ने अपनी दौरान तलब इलमी में उस वक्त उस वक्त 870 पाउंड का खर्चा किया था अपने सूट्स के लिए जो कि आज के 35,000 पाउंड बनते हैं कैन यू अमेजन कैन यू अमेजिन और ये इनके हक हल्लाल की कमाई से बने थे आज की तरह नहीं कि कौम की लूटी हुई दौलत से वहां जाके शॉपिंग कर रहे थे नहीं ऐसा नहीं था ये उनकी हक हल्लाल की कमाई थी उन्होंने क्या जॉब्स की किस तरह मेहनत की वो एक अलग चैप्टर है मगर उनकी पर्सनालिटी में उसकी सहन अंगेजी में एन सूट्स का बहुत बड़ा हाथ था और वो जानते थे कि वो बहुत हैंडसम इंसान है इसी हैंनरी पुल टेलर्स ने अपनी एक याददाश्त मरतब की हुई है जो बुक की शक्ल में मौजूद है जो भी इंग्लैंड में है वो इनकी याददाश्त की किताब को वहाँ जाके देख सकता है जिसमें बड़े बड़े नाम दुनिया के जो इनके कस्टमर रहे हैं और उन्होंने इनके स्लेव के सूट पहने हैं तो उसमें आजम के सफेद ये डबल सूट इसकी तस्वीर के साथ वो वहां पे मौजूद है जिनके पास आसानी वो वहां पे जाएं यकीन जाएं और अपने दिल को खुश कर रहे हैं। इसके अलावा कायदे आजम का जो नाप है वो भी वो अगर आप उनसे पर्सनल रिक्वेस्ट करेंगे तो वो दिखा भी देंगे कि जो पुराने लेजर में उनकी नाप है और उनकी जो साइन है ये मैं आपको आपकी स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ और जो वो वहां पर नहीं जा सकते तो वो भी दिल ना ना होनरी पोल की वेबसाइट पे जाके वो हेरिटेज में जाके जैसे क्लिक करेंगे उसमें सबसे पहले आपके कैद आजम मोहम्मद अली जना मेरे कायद मोहम्मद अली जिन्ना की पहली तस्वीर ही है और उसको आप जब क्लिक करेंगे तो वो तमाम डिटेल्स आ जाएगी और वहाँ पर आप असली लेजर की तस्वीर भी देख सकते हैं ये तस्वीर मैंने वहीं से ली है तो आपके और मेरे कायद ऐसे थे और उनकी पर्सनालिटी को देखते हुए उनको एक ऑफ़र थिएटर से भी आई थी क्योंकि वो कही कहीं ना कहीं थिएटर में अदाकारी में भी दिलचस्पी नहीं लेने लग गए थे और रोमियो और जूलियट की मरकजी किरदार यानी रोमियो की ऑफर का उन्होंने टेस्ट भी पास कर लिया था यानी वो स्टेज के एक बेहतरीन अदाकार के तौर पे शामिल हो सकते थे मगर पीछे से उनके वालिद का एक खत आया और उस खत ने और उसके एक जुमले ने कायद अजम रहमत को इस शोबे में जाने से हमेशा बाज रखा और कायद अजम रहम्ल ने इस तरफ जाना फिर मुनासिब नहीं समझा उनके लिए फातह ज़रूर कीजिएगा क्योंकि कैद अजम रहमत लाई की मोहब्बत हमारे दिलों से कोई नहीं निकाल सकता मोहतरमा फातमा जिला की मोहब्बत हमारे दिलों से कोई नहीं निकाल सकता हम चाहे दुनिया में किसी भी कोने पे हों हम उनसे मोहब्बत करते थे हैं और रहेंगे है। और वो बेगैरत जो कि कैद अजम रहमत ला के नाम के ऊपर सिर्फ चुटकले बनाते हैं और उल्टी सीधी बातें करते हैं उनको डूब मरने का मुकाम है और उनको डूब मरना चाहिए इसलिए कि जिस बंदे ने अपनी ज़िंदगी अपनी जवानी लुटा दी हो अपना घर बर्बाद कर लिया हो सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के लिए ऐसे लोगों का पाकिस्तान में बनना बनता नहीं है ऐसे लोगों का अगर मुल्क से जाने का बहुत ही ख्वाहिश है उनको यहाँ से चला जाना चाहिए और वापस पलट के नहीं आना चाहिए मैं तो ये बात आपको लिख के बता दूँ कि आप वहाँ पर कुछ भी कर लें आपके यहाँ माथे पे पाकिस्तानी कैनेडियन पाकिस्तानी अमेरिकन पाकिस्तानी ऑस्ट्रेलियन पाकिस्तानी यूरोपियन क्रिक हमेशा लगी रहेगी आप इस पाकिस्तान के नाम से अपनी जान छुआ ही नहीं सकते पाकिस्तान हमारी पहचानती है और हमेशा रहेगी और मुझे सलमान दुरानी को इस पर फख्र है लेकुम वरहमत लाई Well bora,